इस तरह सारे दुनिया पैदल स्कर्दू रोड, मीलों दूर दूर तक वो लाइनें लगी हैं। वो पीछे बहुत बड़े दूर मोड़ है जो उससे भी कहीं जूम करता है। वो पीछे बीच में एक पुल नज़र आ रहा है, उस पे भी, उससे भी पीछे कहीं हर जगह पे गाड़ियों की लाइनें लगी हैं। वो बहुत दूर है वो जगह, पीछे पहाड़ जो है। तो मैं काफ़ी पैदल आगे निकल के तो ये वीडियो बना रहा हूँ। तो लाइनों की लाइनें, लाइनों की लाइनें, इस तरह जनता परेशान।